15 मिनट्स बाद हम आपको दिखाएंगे कि हमारा स्टेक कैसा बन गया। मिलते हैं 15 मिनट्स के बाद। 15 मिनट्स कंप्लीट हो चुके हैं हमारे। इसको हम यहाँ से निकाल के इधर हम रख देंगे। वाह, वेरी नाइस। आपको मैं कट लगा के दिखा देता हूँ कि ये हमारे पास किस तरह जूसी, वाह, इस तरह नरम सा हमारे पास ये हमारे साथ ये बना हुआ है। इसको हम अब कर लेंगे क्यूब्स। ओके, थोड़ा सा हम